بسم اللہ الرحمن الرحیم اور جی سپورٹس کے تمام ناظرین کو خوش آمدید ایک اور شو کے ساتھ ہم حاضر ہیں اور آج کا دن کافی امپورٹنٹ دن تھا پاکستان کرکٹ کے حوالے سے اگر دیکھا جائے کیونکہ آج پرائم منسٹر عمران خان کی میٹنگ ہوئی ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کے آفیشیل سے اور یہ میٹنگ کی اہمیت اس لیے ہے کیونکہ یہ ورلڈ کپ سے کافی قریب ہے اور دوسرا یہ کہ آج پی سی بی کے آفیشیلز نے جو نئے ڈومیسٹک کرکٹ اسٹرکچر کی بات ہو رہی ہے اس کی کوئی پریزنٹیشن کی انہوں نے پرائم منسٹر کے سامنے لیکن کیا ہوا وہاں پر اور عمران خان صاحب نے کیا کہا اس کے بارے میں یہ اب اس پہ ہم بات بھی کریں گے اور ایک رپورٹ بھی آپ کو دکھائیں گے اسپورٹس راؤنڈ اپ میں اس کے علاوہ بھی جو ہے کافی اسپورٹس ایکٹیویٹی چل رہی ہیں پاکستان آسٹریلیا کے اس وقت جو ہے تیسرا ون ڈے انٹرنیشنل میچ چل رہا ہے ابو دھابی میں ایز یوزول جو ہے پاکستان اسٹرگل کر رہا ہے آخر جو مطلب اسکور تھا اس میں 5 وکٹیں گر چکی تھی پاکستان کی اور لگ یہی رہا ہے کہ 267 کا جو ٹارگیٹ ہے شاید پاکستان وہ نہ کر پائے لیکن جیسے میں ہمیشہ کہتا ہوں کرکٹ از دا گیم آف گلوریس انسرٹنٹیز تو ابھی عمر اکمل اور عماد وسیم کھیل رہے ہیں ابھی مطلب اوورس باقی ہیں تو کچھ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ عمر اکمل اور عماد دونوں ایسے ہیں کیپیبل آف ہٹنگ بگ شاٹس اب تک لیکن جو ہے 30 اوور جب تک ہوئے تھے اس پر تک صرف 6 چوکے اور 2 چھکے پاکستان نے لگائے تھے اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ کس طرح کی ہماری بیٹنگ ہو رہی ہے اسپورٹس راؤنڈ اپ ہمارا جیسے ہم نے کہا آپ کو پیر صاحب نے سلسلہ اسٹارٹ کیا ہے اسپورٹس راؤنڈ اپ آج کا دیکھ لیتے ہیں اس کے بعد پھر میں اپنے گیسٹ کا تعارف کراتا ہوں ایک سرپرائز گیسٹ بھی ہے آپ کے لیے اس کے بعد پھر ہم بات کو آگے لے کے چلتے ہیں اسلام آباد میں چیئرمین پی سی بی احسان مانی نے وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کی ملاقات میں عمران خان نے ورلڈ کپ کے لیے ٹیم کی تیاریوں پر تحفظات کا اظہار کیا وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ کھلاڑیوں کے سلیکشن کو بہتر بنایا جائے عمران خان نے پی سی بی کے اعلیٰ حکام کو کہا کہ ورلڈ کپ میں اچھی ٹیم اور تیاری کے ساتھ میدان میں اترا جائے چیئرمین پی سی بی کا کہنا تھا کہ کوشش کر رہے ہیں کہ ٹیم سلیکشن زیادہ سے زیادہ بہتر ہو فرسٹ کلاس سے متعلق عمران خان کا کہنا تھا کہ فرسٹ کلاس کرکٹ اور ڈومیسٹک کا ماڈل آسٹریلیا کی طرز پر بنانے کا کام شروع کیا جائے اسلام آباد میں جاری گلوبل زلمی لیگ کا گروپ اسٹیج اختتام کو پہنچ گیا کل سے کوارٹر فائنل مرحلے کے سنسنی خیز میچز کا آغاز ہوگا لیگ کے ساتویں روز کھیلے گئے پہلے میچ میں امریکہ کی اسٹیٹس زلمی نے مسلسل تیسری کامیابی حاصل کرتے ہوئے جوہانسبرگ زلمی کو 8 وکٹوں سے ہرا دیا اسٹیٹس زلمی نے 153 رنز کا ہدف 15.4 اوورز میں حاصل کیا ایک اور میچ میں خانابہ زلمی نے الریاض زلمی کو 18 رن سے ہرا دیا دن کے تیسرے میچ میں دبئی زلمی نے وکٹوریا زلمی کو 20 رن سے ہرا دیا جمعرات سے لیگ کا کوارٹر فائنل مرحلہ شروع ہوگا پاکستان کرکٹ بورڈ پی سی بی سے منظور شدہ پاکستان ڈس ایبلڈ کرکٹ ایسوسی ایشن پی ڈی سی اے کے زیر اہتمام نیشنل بینک اور آئی سی آر سی کے تعاون سے منعقدہ 8ویں نیشنل بینک ڈس ایبلڈ ٹی ٹوینٹی پینٹیگولر کپ کے تیسرے روز کھیلے گئے آخری لیگ میچز میں آر ایل سی اے گلبرگ گراؤنڈ پر پہلے میچ میں دفاعی چیمپئن فیڈرل ایریا نے میزبان سن کو 7 وکٹوں سے ہرا کر ایونٹ میں مسلسل تیسری کامیابی حاصل کر لی جبکہ دوسرے میچ میں خیبر پختونخوا نے پنجاب کو 5 وکٹ سے حیران کن شکست سے دوچار کر دیا سابق کپتان قومی کرکٹ ٹیم اور صدر پی ڈی سی اے راشد لطیف نے پی ڈی سی اے کی مینجمنٹ اور خصوصاً پیٹرن ان چیف سلیم کریم اور اعزازی سیکرٹری امیر الدین انصاری کو شاندار اور کامیاب ایونٹ کے انعقاد پر مبارکباد دی اس کا مقصد کرانے کا ویسے بھی 2 ٹورنامنٹ سال کے ہوتے ہیں لیکن مین مقصد ہے ورلڈ کپ جو آنے والا ہے انگلینڈ میں تو اس کی تیاری ہے اور اسی میں سے ٹیم بنے گی اور تمام پلیئر سے گزارش ہے کہ وہ تیاری اچھی طریقے سے کریں اور پرفارمنس دیں سلیکشن کمیٹی ہماری غیر جانبدار ہے اور اچھی سلیکشن کرتی ہے جس میں بڑے بڑے نام موجود ہیں سلیم کرمی صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں امیر الدین نظام اور جتنے بھی لوگ منسلک ہیں پی ڈی سی اے میں ان سب کا کہ کافی حد تک محنت کی ہے
और बड़ा टूर्नामेंट कराया है। यूरो 2020 क्वालिफाइंग इटली और स्पेन की फतोहात का सिलसिला जारी। सीरीज के एक यकतरफा मुकाबले में साबिक आर्मी चैंपियन इटली ने कमजोर टीम लेजेंडेंटाइन को टेनिस स्कोर 0-6 से पछाड़ दिया। इटली की जानब से क्वालेरिया ने 2 सनसनी, विराटी, कैन और रोलाटी ने 1-1 गोल स्कोर किया। इस फतह से इटली ने ग्रुप आई में अव्वल पोजीशन हासिल की। एक और मैच में साबिक यूरो चैंपियन स्पेन ने माल्टा 0-2 से शिकस्त दी। फातह अजीम की जानब से दोनों गोल मोलिटा ने स्कोर किए। इस तरह स्पेन अपने ग्रुप एफ की नंबर 1 टीम बन गई। कराची में वर्ल्ड सुपर स्टार्स मैच की तैयारियों का आगाज। अप्रैल के आखिरी हफ्ते में कराची के अब्दुल सत्तार हॉकी स्टेडियम में आर्मी खिलाड़ी एक्शन में आएंगे। इस सिलसिले में हॉकी स्टेडियम में तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। कमिश्नर कराची इफ्तिखार शालवानी ने इंतजाम का जायजा लिया। उन्होंने कहा कि कराची में वर्ल्ड सुपर स्टार मैच अहमियत का हामिल है। शायकीन अपने पसंदीदा आर्मी शोहरत याफ्ता फुटबॉलर्स को एक्शन में देखेंगे। इस मैच में ब्राजील के साबिक कप्तान काका, बार्सिलोना के साबिक कप्तान कार्लस पाउल, फ्रांस के अनलका और पुर्तगाल के लेस फिगो हिस्सा लेंगे। कराची में जारी नेशनल स्टोकर चैंपियनशिप क्वार्टर फाइनल मरहले में दाखिल हो गया। तमाम सीडेड खिलाड़ियों ने आसानी से अपने हरीफों को शिकस्त दी। आज 3 सेंचुरी ब्रेक हुए। जुमेरात को पहले क्वार्टर फाइनल में 2 इंटरनेशनल बाबर मसी और अजद इकबाल का टाकरा होगा। ये स्पोर्ट्स राउंड अप था, और क्योंकि एक और अहम खबर अभी आई थी जो हम इसमें नहीं ऐड कर सके, लेकिन वैसे मैं आपको बता देता हूँ। आज बहुत सारे लोग शायद ना जानते हो कि जॉन पॉमेल कौन है, क्या था और क्या किया उन्होंने पाकिस्तान के लिए, लेकिन मैं आपको बता दूं कि जॉन पॉमेल जो थे ये 64 से लेकर 74 तक इन्होंने पाकिस्तान की ओलंपिक गेम्स में नुमाइंदगी की, 2 एशियन गेम्स में नुमाइंदगी की, कॉमनवेल्थ गेम्स में नुमाइंदगी की, और ये 10 साल के अरसे में इन्होंने खिताब हासिल किया था पाकिस्तान के फास्टेस्ट एथलीट स्प्रिंटर होने का, और इनका एक बड़ा नाम था। आज इनका इंतकाल हो गया कराची में, 73-72 इनकी एज थी, पैनक्रेटिक कैंसर था इनको और उसकी वजह से इनकी डेथ हुई है। इनके फैमिली मेंबर्स ने तो सोशल मीडिया पे इस चीज़ को कंफर्म कर दिया, लेकिन अफसोस की बात यह है कि अब तक जो है काफ़ी घंटे गुजर चुके हैं इस खबर को सोशल मीडिया पे आए हुए, लेकिन अब तक किसी ना तो पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड, सिंध ओलंपिक एसोसिएशन, ना स्पोर्ट्स मिनिस्टर, कोई भी गवर्नमेंट बॉडी की तरफ से या पाकिस्तान एथलेटिक्स फेडरेशन की तरफ से कोई हमने अब तक कमेंट नहीं देखा, ना बयान देखा, कोई कंडोलेंस का मैसेज नहीं देखा पॉमेल के इंतकाल पर। जॉन पॉमेल जो थे एक वक्त में इनका इतना नाम था कि इन्होंने जो है बॉन में जर्मनी में एक इंटरनेशनल एथलेटिक्स मीट हुई थी, उसमें इन्होंने 10.4 सेकंड्स का टाइम सेट किया था 100 मीटर्स में, और म्यूनिक ओलंपिक्स में भी इन्होंने नुमाइंदगी पाकिस्तान की, और इनका एक बहुत बड़ा नाम था यहाँ पर कराची में और पाकिस्तान में, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम लोग जो है क्रिकेट के अलावा जो है बाकी स्पोर्ट्स में जिन लोगों ने पाकिस्तान के लिए खिदमत की है, जिन्होंने अपना नाम कमाया है, शायद हम उनको इतनी अहमियत नहीं देते। जॉन पॉमेल भी शायद उनमें से एक ऐसी एथलीट है। मेरे साथ आज आगे बढ़ते हुए तारुफ़ करा दूँ मेहमानों का, एक आज हमने दावत दी है पाकिस्तान के साबिक टेस्ट स्पिनर और ये काफ़ी एडमिनिस्ट्रेशन रोल में भी रहे हैं, साबिक चीफ सेलेक्टर भी रहे हैं, इकबाल कासिम साहब को, और इनको आज मैं खास इसलिए दावत दी क्योंकि डोमेस्टिक क्रिकेट में इनका बहुत काफ़ी इन्होंने काम किया है और काफ़ी इनका होल्ड है, तो आज क्योंकि डोमेस्टिक क्रिकेट की काफ़ी बात हुई है इमरान खान की PCB ऑफिशल से, तो उस लिहाज से हम इकबाल भाई से भी बात करेंगे। और जो मेरे दूसरे मेहमान हैं, इनको एक वक्त में ऐसा था कि इमरान खान ने जब वो कप्तान थे पाकिस्तान टीम के, उन्होंने इनको पाकिस्तान का बिव रिचर्ड्स का भी खिताब दिया था, और क्यों वो उस किताब पे पूरा नहीं उतर सके वो आज हम इनसे पूछेंगे, लेकिन काफ़ी अरसे बाद पाकिस्तान आए, अमेरिका में होते हैं अब मंसूर अख्तर साहब। मंसूर भाई, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस ऑन जी स्पोर्ट्स। बड़ी खुशी हो रही है आपको देख के, कि मुझे पता है एक मैच हमने आपके खिलाफ खेला था, आपने बहुत बुरी तरह से हमें सेंचुरी स्कोर की थी हमारे खिलाफ और बहुत मारा था, ऐसे ही मैंने कहा था कि यार हमने नाम सुना है आपका, तो इन्होंने अच्छा मैं दिखा दूँ कैसे बैटिंग करते हैं, लेकिन बहुत स्टाइलिश प्लेयर थे अपने ज़माने के, जब खेलते थे तो फिर बहुत अच्छा खेलते थे। लेकिन इकबाल भाई, मैं आपसे शुरू करता हूँ, आज ये जो सबसे अहम बात है जो इमरान की जो मीटिंग हुई है उसमें एक तो ये सुना ये है कि हारून रशीद साहब ने प्रेजेंटेशन पेश करनी थी, जो उन्होंने शुरू किया प्रेजेंटेशन पेश करना, लेकिन इनिशियल स्टेजेस पे ही जो है इमरान खान ने कहा कि इसकी ज़रूरत नहीं है,
मैं क्रिकेट को जानता हूँ अच्छी तरह से, मैं 30-40 साल क्रिकेट साथ मुंसलिक रहा हूँ, तो लेट्स कम टू द पॉइंट, क्योंकि सिर्फ आधे घंटे की मीटिंग थी और प्राइम मिनिस्टर तो बहुत बिजी है। जो उसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि बिल्कुल एक नया बैंगल आ गया है इस सारे मामले में। अब तक तो ये सिलसिला चल रहा था कि जी डोमेस्टिक स्ट्रक्चर चेंज करें, डिपार्टमेंट्स को जो है फर्स्ट क्लास से अलग कर दें, 8 रीजन्स को खेलने दें, जो कि पीसीबी ने भी पेश किया जो इतनी मीटिंग्स के बाद। इमरान साहब ने आज बिल्कुल ही नया एक इसको टच दे दिया, उन्होंने कहा कि ये सब छोड़ो, 6 प्रोविंशियल टीमों का फर्स्ट क्लास करो, जिसमें 2 पंजाब की टीमें होंगी, 1 सिंध की होगी, 1 बलूचिस्तान की होगी, 1 केपी की होगी और 1 फेडरल एरियाज की होगी, बस ये फर्स्ट क्लास खेलेंगे। तो जाओ कॉन्स्टिट्यूशन भी इसी तरह का बनाओ कि प्रोविंशियल टीम्स खेलेंगी उसके अंदर। तो उनसे ये भी कहा गया कि भाई हमने तो ये मतलब सोचा हुआ है कि डिपार्टमेंट्स टेक ओवर करें रीजनल एसोसिएशन को और मैनेज करें, उसने कहा वो आप देख लीजिएगा जो आपने करना है, लेकिन माई थिंग इज़ के क्वालिटी क्रिकेट इसी तरह होगी कि आप प्रोविंशियल 6 टीमें खिलाएं सिर्फ। देखिए खान साहब, ये रोज़ रोशन की तरह बिल्कुल क्लियर था कि खान साहब का जो विजन है वो फर्स्ट क्लास क्रिकेट का माइनस डिपार्टमेंट है, ये तो बहुत पहले से ही हमें उनके बारे में पता था। और ये जो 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 सिचुएशन डेवलप हुई है ये इसीलिए हुई है कि उन वो 6 टीमों का कॉन्सेप्ट है, वो स्टेट क्रिकेट का जो ऑस्ट्रेलिया का कॉन्सेप्ट है वो स्टेट क्रिकेट का है, ठीक है तो वो प्रोविंशियल बेस पर है, ठीक है। तो उनके उनका जो विज़न है वो यही है कि जी 6 प्रोविंशियल होनी चाहिए और प्रोविंशियल लेवल पे होनी चाहिए, तो वो 6 प्रोविंस उन्होंने काउंट आउट डाउन कर दिए, 3 वो और 2 पंजाब की टीमें और 1 फेडरल के प्लेयर, तो 6 टीमों के दरमियान ये होगा। और ये प्रोविंशियल देखिए अब इसमें थोड़ी सी अभी तो तफसीलात आएंगी और होगा वो तो मुझे नहीं मालूम, मगर इसका मतलब ये हुआ कि प्रोविंशियल एसोसिएशन का इजरा होना चाहिए। नहीं, उन्होंने कहा है कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करें, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर अमेंडमेंट एसोसिएशन का को जगह मिलेगी डेफिनेटली। और इसमें क्रिकेट के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं सिर्फ इतना समझता हूँ कि जो प्रोविंशियल लेवल की जो एसोसिएशन बनेगी तो क्रिकेट को बहुत फ़ायदा होगा। अच्छा, हाँ, उसकी वजह है कि प्रोविंस के अंदर आप पूरा एक आप देख सकते हैं ढांचा हो जाएगा, ठीक है। हाँ, रीजन्स मुख्तलिफ हैं, काफ़ी ऐसे सालों पहले भी पहले भी था ये शुरू में अगर आप देखें 72-73 के अंदर तो प्रोविंशियल, और हमने पंजाब से अब सिंध और पंजाब से टीमों के साथ खेला भी, ठीक। और तो मेरा कहने का मकसद है कि ये ओल्ड कॉन्सेप्ट है जिसको पाकिस्तान ने रिवाइव किया है, खान साहब ने रिवाइव किया है, और वो अब ये देखना है कि ये कॉन्स्टिट्यूशन में किस तरह से पेश होता है, ठीक है। और मैं समझता हूँ कि ये प्रोविंशियल एसोसिएशन बन जाए तो वो बोर्ड के लिए भी बहुत आसानी है, क्योंकि दे कैन कंट्रोल 4-5-6 एसोसिएशन को कंट्रोल करना आसान होता है, और उनके साथ निगोशिएट करना, बातचीत करना, उनको प्रोग्राम देना, उनके ऊपर अमल करना वो ईजी होता है। तो एडमिनिस्ट्रेटिवली ऐसा ये वायबल है। अच्छा, अब दूसरी बात, उसके बाद तो नीचे जो क्रिकेट है वो उसमें फिर लेकिन एक बार में मेरा सवाल ये है कि अगर आप सिर्फ 6 प्रोविंसेस तक फर्स्ट क्लास को महदूद कर देंगे तो लेट्स नॉट फॉरगेट कि ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान का जो मतलब बहुत फ़र्क है हर चीज़ में, पॉपुलेशन वाइज फ़र्क है। दूसरा ये है कि सबसे बड़ा जो एस्पेक्ट है वो ये है कि पाक में क्रिकेट इज़ द लीडिंग स्पोर्ट्स और 80% लोग क्रिकेट ही खेल रहे हैं, बाकी स्पोर्ट्स का तो कुछ है ही नहीं। हॉकी था वो भी ख़त्म हो गया बिल्कुल, थोड़ा बहुत फुटबॉल स्क्वाश वगैरह खेला जाता है, लेकिन जो आपका लीडिंग नेशनल स्पोर्ट्स है इंटरनेशनल स्पोर्ट तो क्रिकेट है। इन ऑस्ट्रेलिया ऑन द अदर हैंड आप देखें तो ऑस्ट्रेलिया में तो टेनिस, स्विमिंग, एथलेटिक्स, फुटबॉल, हर चीज़ में ही दे आर वेरी गुड एट और इंटरनेशनली इसमें कॉम्पीट भी करते हैं। तो वहाँ सिर्फ क्रिकेट इज़ नॉट दी ओनली स्पोर्ट्स विच डोमिनेट्स, और फिर उनकी पॉपुलेशन भी कम, तो इतना सारी जो क्रिकेट पाकिस्तान में खेली जाती है, जो इतने प्लेयर्स हमारे आते हैं, तो ये 6 प्रोविंशियल टीमों में कैसे आप मैनेज करेंगे? मैक्सिमम 20 भी एक प्रोविंस के स्क्वाड रखें तो 120 प्लेयर बस, बाकी प्लेयर कहाँ जाएंगे पाकिस्तान में? वही जो इक्वली टैलेंटेड हो। ये जो इस प्रोग्राम के अंदर ये बड़ा इशू है, मगर मैं तो वो बात कर रहा हूँ जो उन्होंने प्रोग्राम दिया है। मैं ये नहीं कह रहा कि ये प्रोग्राम अच्छा होगा या नहीं होगा, ये बहुत सारी डिफ़िकल्टीज को ओवरकम कर सकता है, बहुत सारी डिफिकल्टी को नहीं करेगा। अब उसमें एक ये पार्ट भी है कि इतने सारे लड़के जो खेलने वाले वो कहाँ जाएंगे? तो मोस्ट प्रोबेबली अगर कॉम्पिटिटिव लेवल बढ़ाना है जो उनके ख्याल में टीमों कम करके आप करवा सकते हैं,
हालांकि इंग्लैंड में 21 टीमें 22 टीमों का फर्स्ट क्लास टीम तकरीबन खेल रही है, तो वो कोई ऐसा नहीं है। मगर अब खान साहब की सोच है, आप उसको उसके ऊपर आप कुछ नहीं कर सकते। वो उन्होंने एक माइंड बनाया हुआ है, क्यों नहीं कर सकते वो, मतलब उनका ये, एक ये मुझे नहीं समझ आता है भाई। ये जो आर्ग्यूमेंट दिया जाता है कि नहीं इमरान की सोच है तो कुछ नहीं किया जा सकता, क्यों नहीं किया जाता इस वक्त? अगर एक चीज जो वर्केबल नहीं है पाकिस्तान में, का हुक्म चलेगा ना साहब? लेकिन सर जो आपने क्रिकेट बोर्ड में एहसान मानी जैसे लोग बैठे हुए हैं, तो एहसान मानी को लेके अगर आए तो उसका मतलब फिर एहसान मानी का कोई रोल नहीं है? वो क्या यस यस करने के लिए आए हैं? किसका रोल है यहां? वसीम खान यस यस करने के लिए ना, तो और क्या क्या होगा? अच्छा तो फिर जरूरत क्या है? मेरा मतलब ये कि उन्होंने एक प्रोग्राम डायरेक्टली चला ले सारे पहले फैसले कर दिया हुआ है कि भाई मुझे 6 टीमों का प्रोग्राम दो बस। शुरू से दिन से आप देख लीजिए, डे वन व्हेन ही बिकम अ प्राइम मिनिस्टर और जब लेके आए, बल्कि मैं तो उससे पहले से भी सुन रहा हूँ उनके प्रोग्राम, उनकी तस्वीरें और उसमें हर जगह वो अपने ख्यालात का इजहार करते रहे। तो उनका एक विजन है, उनका एक सोच है, उनका एक प्रोग्राम है। अब उसको ये जो आए जो अहबाब इख्तियार है वो उनको उनको देखना चाहिए, उनको बताना चाहिए कि यार ये मेरा तो सवाल ये है कि आप मंसूर भाई आप तो यहाँ थे नहीं, लेकिन यहाँ सिलसिला ये चल रहा था कि पिछले कई 3-4 महीनों से एक्सरसाइज चल रही थी, उससे पहले से एक्सरसाइज चल रही थी कि जी वो रीजन क्रिकेट बेस्ड होना चाहिए, फर्स्ट क्लास 8 रीजन की टीमें कर दो, ग्रेड 1 में 8 कर दो, ग्रेड 2 में डिपार्टमेंट्स ख़त्म करके डिपार्टमेंट्स को कहो कि जी वो रीजन को टेक ओवर करे और एक बोर्ड बने पूरे रीजन का जिसमें 2 डिपार्टमेंट के लोग हो, 2 रीजन के लोग हो, एक सीईओ हो। तो वो किधर गया? अब तो फाइनल आप मुझे एक बात बताएं, सेंसिबल प्रपोजल बनाए, ये वो किसी के डोमेन में जाके दूसरे को आप बिठाएंगे तो वो तो कभी भी नहीं वर्केबल होगा। एक हर एक को अपना अपना काम करना चाहिए, जो रीजन्स का काम था वो उसको उनको करने दें, आप उनको फाइनेंशियल सपोर्ट दें, उनको ह्यूमन रिसोर्सेस करके दें और वो चलाएं, और वो बेहतर तरीके से चला सकते हैं, बजाय इसके कि आप इधर उधर से ठूसने की कोशिश करें, अपना अपने तरीके से चलने दें और डिपार्टमेंट को जो क्रिकेट खिलानी है वो खेलने दें, ग्रेड टू खिलानी है तो खिलाएं, खेलने दें, आपको फायदा ही होगा ना, उसका नुकसान क्या? आपको क्या लगता है कि मतलब ये वर्केबल है ये प्रोविंशियल वाला सिस्टम हमारे क्रिकेट में? देखिए जैसे अभी आपने बोला कि इमरान खान ने कहा 6 टीमों का कराएं और फिर बोर्ड ने कहा कि हम डिपार्टमेंट भी, उन्होंने कहा भाई डिपार्टमेंट जो कुछ करना करो, उनका मकसद ये है कि 6 टीमों का होना चाहिए, ठीक है, मगर बोर्ड का काम है कि डिपार्टमेंट को साथ लेकर चले, ठीक है, डिपार्टमेंट को भी एक अप्रूवल दे खान साहब के साथ के इतने मैच होते हैं रीजन जो 6 टीमों के हैं, बाकी हम डिपार्टमेंट को भी मैच देते हैं फर्स्ट क्लास, ठीक है, ताकि फर्स्ट क्लास मैचेस बढ़े, ताकि फर्स्ट क्लास मैचेस बढ़ेंगे आपकी क्रिकेट अच्छी होगी, ठीक है। 6 टीमों से कितने मैच होते हैं? कुछ ज्यादा मैच तो नहीं होते, तो ये बनाना पड़ेगा, बोर्ड को देना पड़ेगा दोबारा, उसमें खान साहब को मेरा ख्याल कोई एतराज नहीं होना चाहिए, उनका तो मेरा कोई मकसद ही है, मेरा नहीं ख्याल होगा कि अगर रीजन्स के और डिपार्टमेंट के जो मैचेस हैं वो अलग अलग होते रहे, उसको ग्रेड 2 कह लें, ग्रेड 3 कह लें, वट एवर यू मे कॉल इट, फर्स्ट क्लास उनका सिर्फ कॉन्सेप्ट है कि फर्स्ट क्लास जो है वो रीजन्स के दरमियान जो जो 6 प्रोमिसेस के दरमियान, ठीक है। इस पर हम बातचीत हमारी जारी रहेगी, ब्रेक ले रहे हैं, यहाँ पर ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो मंसूर अख्तर और इकबाल कासिम ही हमारे साथ होंगे। वेलकम बैक, देख रहे हैं आप जी स्पोर्ट्स और वही बातचीत डोमेस्टिक क्रिकेट के हवाले से। लेकिन मंसूर भाई रीजन्स का भी तो एक रोल है ना पाकिस्तान क्रिकेट में, इतने अरसे से रीजन्स जो है आपके तक में 16 रीजन्स हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, तो ये कहाँ जाएंगे अगर सिर्फ फर्स्ट क्लास रेट प्रोविंशियल लेवल पर ही होनी है तो फिर इनका क्या बनेगा? देखिए बात वही है कि जब जहाँ भी क्रिकेट हो रहे फेयर होनी चाहिए, फेयर सिलेक्शन होनी चाहिए, ठीक है, फेयर सिलेक्शन होगी आपके पास लड़के आएंगे, ठीक है। अब रीजन में अब मेरा ख्याल नहीं है कि फेयर सिलेक्शन होगी, इसके लिए बोर्ड को चाहिए कि अलग एक सिलेक्शन कमेटी। आप कह रहे हैं कि रीजन में फेयर सिलेक्शन नहीं होती? कभी हुए नहीं है, कभी नहीं हुए। ये कैसे हो सकता है? आप तो खुद कोच रहे हैं हैदराबाद के, हैदराबाद के मैं कोच रहा हूँ। हाँ। तो चले एक साल कोच बना, ठीक है, तो चीफ सिलेक्टर हमारे इकबाल भाई थे। अब इकबाल भाई जब ट्रायल लेने आए हैदराबाद के तो एसोसिएशन ने उनको नाम दे दिया, भाई ये नाम है, ओके। अच्छा जब मैंने देखे तो मैंने कहा था इसमें तो पिछले साल जो लड़के खेले जो परफॉर्म किए उसमें तो इनके नाम नहीं है। अच्छा अब क्या रीजन था मुझे नहीं पता, तो मैंने एक बार भाई से रुक गया कि एक बार भाई ओपन ट्रायल ले लें, ओके, क्योंकि कोई लड़का मिस ना हो जाए, ठीक है। तो एक बार मैंने कहा ठीक है, तो ट्रायल लिए, इन्होंने बहुत अच्छी टीम बनाई जो बनानी चाहिए थी,
उस साल हम वनडे का फाइनल खेले. अच्छा हैदराबाद. हैदराबाद अच्छा। बहुत नाम हो गया था हैदराबाद और कुछ पाकिस्तान अच्छा। भी खेले कुछ लड़के. तो मकसद कहने का है जहाँ फेयर सिलेक्शन होगी, जहाँ आप हैदराबाद चले जाए, टंडोजाम चले जाए, तो उसमें आपको लड़के नजर आएंगे, लड़के मिलेंगे. ये भी वक्त हमने देखा है कि कराची लाहौर पैसे दे के लोग खेले. लेकिन मतलब आप पे भी तो एलिगेशन लगाया था हैदराबाद वालों ने उस ट्रायल्स के बाद कि आपने पैसे अच्छा, लेके लड़कों को. हाँ, हैदराबाद भी जब वो उनकी एजुकेशन चेंज हुई, लोग चेंज हुए, उन्होंने इल्ज़ाम क्या लगाया क्योंकि हमने उनकी बात नहीं मानी कि इकबाल कासिम और मंसूर अख्तर ने उन लड़कों से पैसे लेके खिलाए. अच्छा फिर बोर्ड ने हमारे साथ क्या किया? तो बोर्ड ने सपोर्ट किया आप लोगों? नहीं, बोर्ड ने क्या किया, मुझे यहाँ से ट्रांसफर करके कोटा भेज दिया. तो ये क्या बोर्ड ने मेरे साथ मकसद कहने का ये आप जाइए कोटा की टीम को मजबूत कर दे. अच्छा कोटा में गया एक साल. अच्छा एक साल मैंने हाथ हाँ जोड़ लिया, मैंने कहा मुझे नहीं करना वहाँ पर भी ये वहाँ तो गन चलती है. तो मकसद कहने का ये कि बहुत मुश्किल काम है, ये आसान काम नहीं है चलाना, मगर उसके लिए वही मतलब गन चलती है मतलब जबरदस्ती जबरदस्ती. अब वहाँ भाई एक गाय साहब आए गाड़ी से उतरे, गन उनके हाथ में, दो तीन बंदे और मैं ऐसे बैठा हुआ था, लड़के को प्रैक्टिस हो रही थी. हाँ मंसूर साहब, मैंने कहा जी कह लगा गया. मैंने कहा हाँ बोले. हमारा एक बंदा खेलेगा. मैंने कहा क्या करता है वो बंदा? कह रहा विकेट कीपर है. तो मैंने कहा ट्रायल हुए तो उसको भेजना था आपने? कह लगा नहीं वो पता नहीं क्या था, बिजी था, तो इसको खिलाना है तुमने. मैंने कहा मैं तो नहीं खिला सकता. तो हम बोलता हम तो इसको खिलाना है. मैंने कहा मैं नहीं खिला सकता, आपको रास्ता बताता हूँ. कह रहा बोलो. मैंने कहा देखो जाकिर खान बोर्ड में फ़ोन करो, टीम बना दी है, यहाँ सेलेक्टर आए थे, उन्होंने टीम बना के मुझे दे दी है. मेरा काम ख़त्म, मैं अब इन लड़कों के अलावा मैं किसी लड़के को नहीं खिला सकता. ठीक है तो आप एक काम करो, आपको बड़ी पावर है ना, आप कहते हो कि मेरी बड़ी जान ऊपर तक जान पहचान है. तो मैंने कहा ऊपर जाए बोर्ड को फ़ोन करें और बोर्ड को बोला कि ये लड़का है और मंसूर अख्तर को एक लेटर लिख दे कि इस लड़के को आप 2021 में इन टीम में इन कर लें. ठीक है खिलाना मेरा काम है. ठीक है बस. अभी तो खैर वो चला गया, उसके बाद वो नहीं आया. अच्छा। अब बोर्ड से क्या बात की हुँ? मेरा मकसद वहाँ पर लड़का आया फिर खेलने के लिए? नहीं नहीं फिर 20 ही लड़के रहे. 20 ही रहे. इतना तो चलता है रीजन में, चलता है चलता है सर. मकसद तो कराची में चलता है मतलब. या तो आपने सेंसर कर दी स्टोरी? नहीं थोड़ी सी कर दी फिर सिलेक्शन हुई जो हमारे बोर्ड में सिलेक्शन कमेटी. नहीं मुझे सिर्फ थोड़ा सा कंसर्न ये है बेगबल भाई कि ठीक है प्रोमिसरी का कॉन्सेप्ट पहले भी चलता रहा है लेकिन आई एम जस्ट वंडरिंग कि 16 रीजन्स वे विल दे गो, 16 डिपार्टमेंट्स वे विल दे गो, डिपार्टमेंट्स के जो एम्प्लॉयड लड़के हैं वो कहाँ जाएंगे, रीजन्स के साथ जो लड़के अटैच है वो कहाँ जाएंगे, अब किस तरह से इसको नई कहानी आ रही है, बिल्कुल नई कहानी शुरू हो गई है. तो आई थिंक ये आपको लगता भी कि सीजन हो पाएगा ये चेंजेस? मेरा अपना ख्याल है कि अगर इनकी विल होगी तो सब कर देंगे, जब साहब का हुक्म है तो कैसे. विल तो इनकी बहुत सारी थी, वो तो इमरान खान ने आज ये कि आ रहे हैं, इमरान खान साहब का जो हुक्म है वो इंप्लीमेंट करना है. हाँ तो ये तो करेंगे. मुझे तो ये समझ में नहीं आया कि जब इमरान खान की बात को इंप्लीमेंट करना था तो बेहतर ही होता कि पहले जाके इमरान से पूछ लेते कि सर आप बता दो क्या करना है भाई, वो बता देते कि कर लो आप गलत कर लेते. मतलब इतना 3 महीने की मीटिंग है, डेली अनाउंसेस, यहाँ मीटिंग हो रही है, फला मीटिंग कर रहा है, पहले टास्क फोर्स और ये फोर्स. आप इनकी वीडियोस देखें खान साहब की और इंटरव्यू सुने तो वो पहले दिन से वो बात कह रहा है यार, ये कोई नया बात तो नहीं की उसने. अगर आप जिस 30 साल से कह रहे हैं वो तो उसी चीज को आप रखे ना सामने. कमाल है, मुझे हंसी भी आ रही है. नहीं आप मतलब 3 महीने से टास्क फोर्स फनाना फोर्स ये फोर्स और वो आधे घंटे में काम करके भेज देना, चलो चलो. उन्होंने कहा जो मेरा कॉन्सेप्ट है बस उसको इम्प्लीमेंट करो ना. जब मीटिंग लास्टेड वो हार्डली हाफ एन, लेकिन इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग सिचुएशन ऑफ पाकिस्तान क्योंकि ये भी एक नया एक चीज आने वाली है पाकिस्तान क्रिकेट में के प्रोमेशन साइट्स खेलेंगी फर्स्ट क्लास. लेकिन पुरानी चीज है. हां वैसे पेंटाविलर खेलती है, पेंटाविलर खेली हुई है बट व्हाट वी हैव टू. नहीं बाय द वे ये लोग भी पेंटाविलर करवाते हैं और प्रोमोशन. नहीं नहीं वो सही है लेकिन देखें इसमें अब मेन चीज ये है, देखना ये है बलबी कि क्या इमरान ये चाह रहा है कि सिर्फ फर्स्ट क्लास क्रिकेट 6 मतलब प्रोविंसेस खेले या वो सिर्फ कह रहे हैं कि इनका एक टूर्नामेंट होना चाहिए उसके. नहीं तो ये दो सेपरेट चीजें होंगी ना सर. ट्रॉफी जो फर्स्ट क्लास उसका जो कांसेप्ट है ना वो फर्स्ट क्लास क्रिकेट का ही है. ठीक है वो फर्स्ट क्लास क्रिकेट चाहते हैं कि वो प्रोविंशियल के दरमियान हो. ठीक है और बाकी नीचे आप जो भी क्रिकेट का नाम दे दे, पेटर्स ट्रॉफी दे दे, ठीक दे दे, नॉन फर्स्ट क्लास क्रिकेट है वो आप रीजन खिलाएं डिपार्टमेंट. ये पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया क्या मसला चल रहा है भाई, ये क्या पाकिस्तान को क्या हो गया एकदम से आज भी फंसे हुए भाई? वो तो खान साहब चेयरमैन साहब ने कहा था ना सिलेक्शन कमेटी के कि जी मैं 6-7 लड़के नए लेके जा रहा हूँ और उसको ट्रायल आउट करूंगा और देखना चाहते हैं कि क्या लड़कों को रेस्ट भी दिया है. तो दे न्यू के
इसमें क्या, एक उमर अकमल ही तो नया एडिशन हुआ ना, बाकी हसनैन आया, बाकी तो ये सारे लड़के पिछले दो ढाई साल में इन आउट तो रहे हैं, मतलब इसमें ऐसा कौन सा नया लड़का चला गया भाई? अच्छा खेल रही है ये कह सकते हैं हम। ऐसा इमरान का मतलब अपेरेंटली ही वाज नॉट वेरी हैप्पी, उन्होंने कहा इमरान ने भी कि भाई ये, बल्कि मुझे जो पता चला है उसने पूछा है आज मीटिंग में ऐसा हमारी से कि ये लड़कों को क्यों आपने अरेस्ट किया बिफोर सच अ मेजर टूर्नामेंट। हम तो पहले ऐसा हमारी साहब ने ये उनको जवाब दिया कि जी वो कुछ लड़के इसमें से अनफिट थे, ये जवाब। अब वो तो फिर जो अपना डिफेंड तो हर एक ने करना होता है ना यार। वैसे मंसूर भाई आप दोनों इमरान, आप और कागा बहुत खेले इमरान के साथ और आप मतलब बहुत ज़्यादा इमरान के गुड बुक्स में थे, 80 से लेके 90 तक आप खेले, ठीक है 19 टेस्ट मैचेस आप खेले तकरीबन, मेरे ख्याल से कोई आपकी 40 इफ़ आई एम नॉट मिस्टेकन 46 वनडे इंटरनेशनल्स हैं, लेकिन आप उतना सक्सेसफुल हुए नहीं जितना इमरान को आपके ऊपर मतलब था कि ये बहुत अच्छे बैट्समैन, उसकी क्या रीज़न क्या थी, क्या टेम्परमेंट नहीं था इंटरनेशनल क्रिकेट का, क्या वजह थी? नहीं ये बात 41 वनडे इंटरनेशनल्स नहीं, अब ये बात नहीं थी उस ज़माने में हमारी टीम इतनी अच्छी हुआ करती थी शुरू में, ठीक है जहीर भाई नंबर 3 जाते थे, फिर कभी मेरी बैटिंग आती तो नंबर 5-6 ओवर रह गए, तो ये एक्सक्यूज नहीं है। मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, तो इमरान खान इमरान भाई तो मुझे बहुत लाइक करते थे क्योंकि जब मेरा डेब्यू हुआ अगेंस्ट वेस्ट इंडीज, क्योंकि मुझे याद है कि जब 87 का वर्ल्ड कप हो रहा था तो उस पर आपकी सिलेक्शन में बहुत बहस हुई थी और इमरान को काफ़ी क्रिटिसाइज भी किया गया उसके ऊपर। एक्चुअली वो 87 का जो मैच था तो वो मैं खेल नहीं रहा था एक्चुअली, जो टीम अनाउंस हुई थी मुदसर नज़र सुबह अनफिट हो गए थे जिसकी वजह से मुझे इमरान मैंने कहा तुम खेल रहे हो, तो डजंट मैटर कि मैं कि मुझे सुबह बताया कब बताया इसके कोई वो नहीं है, लेकिन जो आपने पूछा मेरे से कि प्रेशर, देखें इमरान भाई नो डाउट कि इमरान भाई मैं बड़ा खुश नसीब हूँ कि इमरान भाई जैसे प्लेयर मुझे लाइक करते थे और इमरान भाई को गाइड जो करते थे, विव रिचर्ड्स ने बहुत मेरे बारे में बोला, बल्कि मैं तो कहूँगा एक टूर तो मेरे इकबाल भाई ने बहुत तारीफ़ की मेरी, ईच इन एक सौ किए मैंने पी आई है तो इकबाल भाई ने कहा अब इसका ये अब अच्छा हो गया है इसको अब लेके जाओ, बर जो मुझे देखता था जैसे क्लाइव लॉयड ने मेरी बहुत तारीफ़ की इमरान खान से, नो डाउट अब मैंने प्रेशर की बात तो मैंने कहूँगा कि मुझे प्रेशर था, हाँ प्रेशर एक सेंस में था कि कुछ सिलेक्टर थे जो एक्चुअली मीडिया और सिलेक्टर सारे इमरान भाई के फेवर में होते नहीं थे, ये बात भाई को पता है, लेकिन क्या आपको प्रेशर फील हुआ? प्रेशर मैं ले लेता था, मैचेस और 41 वनडे काफ़ी होते हैं, हाँ काफ़ी होते हैं, लेकिन देखिए 25 का एवरेज आपका टेस्ट में आया, 17 का आपका वनडे में आया और 100 है आपका, और वैसे आपका फर्स्ट क्लास रिकॉर्ड में तो आपका आज तक वर्ल्ड रिकॉर्ड है वहीद मिर्ज़ा के साथ 561 रन का ओपनिंग पार्टनरशिप का, और फर्स्ट क्लास में हर आदमी कहता था कि भाई मंसूर अख्तर तो हमने भी देखा आपको खेलते हुए, मतलब वेरी मगर उसमें तो प्रेशर थोड़ा इस सेंस में मैं तो होता था मुझे कि अब जैसे सिलेक्टर एक सिलेक्टर है मैं नाम नहीं बताऊंगा, ठीक है तो मैं इंडिया के खिलाफ बैट करके बैठा हुआ था, अच्छा नंबर 3 था मेरे पास आके बैठ गया, कहते और कैसे हो, मैंने कहा ठीक है, कहता तुम सिर्फ इमरान की वजह से खेल रहे हो, अच्छा हम वो तो तुम्हें खिला ही नहीं, ये मैं पैक करके बैठा हूँ, अब मेरा मकसद ये है कि कौन सा मैच था, इंडिया के साथ खेल रहे थे हम लोग कराची में, अच्छा तो मेरा मकसद कहने का ठीक है ये चीज़ें सिलेक्टर को जेब नहीं देती हैं किसी भी क्योंकि यंगस्टर को इस तरह की बातें करें, तो वो मेंटली जो है ना नेचुरली मैं तो थोड़ा सा सोचूंगा ना ये किस किस को प्रेशर के, इमरान भाई मैं चाहता हूँ कि इमरान ने मुझे खिलाया तो मैं रन्स करूँ, बस उसमें मैं थोड़ा सा हो गया, लेकिन जितनी किस्मत में अल्लाह ने लिखी थी उसका शुक्र है, रिग्रेट है कि मतलब नहीं कर पाए उतना जितना, मुझे जो अल्लाह ने टैलेंट दिया था ना मुझे उससे ज़्यादा करना चाहिए था, क्योंकि एक बार में ये बात है कि इमरान की एक चीज़ थी कि इमरान मतलब जिस प्लेयर को बैक करता था तो फिर वो बैक ही करता था, चाहे मंसूर अख्तर हो चाहे अब्दुल कादिर हो चाहे वो हाफिज शाहिद हो, मतलब अगर इमरान ने कह दिया कि भाई ये है तो ये साहब को अगर कोई चीज़ भा जाए दिल को लग जाए और वो समझ जाएं कि यार ये लड़के में पोटेंशियल है या इसको आगे सपोर्ट करनी चाहिए, तो इवन साजिद अली की मैं मिसाल दे रहा हूँ कि उसको चांस मिला तो उसने जब देखा तो उसने कहा कि इस अच्छा प्लेयर इसको देख, तो शारजा में वनडे की जो सीरीज थी उसमें चारों पांचों हालांकि कुछ नहीं किया उसने मगर उन्होंने उसको पूरा मौका दिया,
कि भाई वो किसी तरीके से रन्स कर ले और आ जाए, तो वो हमेशा सपोर्ट करते रहे, जिसको भी खिलाया उन्होंने सपोर्ट किया। ये तो बात, लेकिन 87 वर्ल्ड कप का तो क्योंकि मतलब पाकिस्तान हार गया, उसके बाद इमरान ने रिटायरमेंट भी ले ली थी, आपको याद होगा, फिर जिया लख ने उनको कहा वापस आओ, तो फिर वो वापस आए। लेकिन ऐसे मंसूर भाई, आप अकेले प्लेयर नहीं हैं, ये मैं आपको बता दूँ, ऐसे चंद एक प्लेयर्स हैं जो कि मतलब वैसे फर्स्ट क्लास में बहुत ज़बरदस्त उनका रिकॉर्ड था है, लेकिन इंटरनेशनली फॉर सम रीज़न दे कुडंट, वो चीज़ वो कैरी ओवर नहीं कर पाए। ग्राम हिक था अपना इंग्लैंड का, उसका अगर मैं फर्स्ट क्लास रिकॉर्ड देखता हूँ तो मतलब उसके कोई 136 फर्स्ट क्लास हंड्रेड्स हैं और 160 या 158 उसकी 50s है, और मतलब उसका एवरेज जो था फर्स्ट क्लास का 52 का था, लेकिन उसके साथ भी ये प्रॉब्लम रहा, वो भी 65 टेस्ट खेला, 120 वनडे खेला, लेकिन वो चीज़ नहीं कर पाया जो वो फर्स्ट क्लास में जो वो इसका तो कुछ आपका भी मुझे लगता है ये मसला था कि आप प्लेयर बहुत अच्छे थे लेकिन आप बस वो चीज़ वही मैंने कहा ना कि जितना अल्लाह ने टैलेंट दिया था मुझे ज़्यादा करना चाहिए था। तो ये गनी मोहम्मद अल्लाह ताला जन्नत फिरों में जगह दे, एक फंक्शन हो रहा था तो मैं ऐसे बैठा था उनके साथ, तो जहीर भाई जा रहे थे अपना अवार्ड लेने के लिए, तो मुझे ऐसे देखते मैंने क्या हुआ गनी भाई, तुम्हें इससे पहले जाना चाहिए था जो अल्लाह ने तुम्हें टैलेंट दिया है। ओके, यानी कि गनी भाई मेरा बड़ा वो करते थे ऐसी बात, रिगार्ड करते थे हाँ, लेकिन बस ये इंसान नहीं, नहीं हुआ तो नहीं हुआ, वो तो पैरालिसिस उसमें क्या कर सकते हैं। लेकिन अभी मंसूर भाई जो आप देखते हैं, जो हमारे बैट्समैन है अभी जो इस वक्त हमारे करंट जो लॉट है बैट्समैनों का जो वर्ल्ड कप के लिए जा रहा है, आज इमरान ने भी थोड़ा सा कंसर्न मतलब फिक्र का इजहार किया है, अब कैसे आप इनको जज मतलब कहाँ इनको असेस करते हैं आप इन करंट लॉट ऑफ प्लेयर्स को? देखिए बोर्ड की जो अभी पॉलिसी थी कि प्लेयर्स को अरेस्ट कराना, ये तो बात मेरी समझ में नहीं आती। ओके, चीफ सेलेक्टर ने कितने अरेस्ट किए मैं अपनी लाइफ में, ठीक है ये चीज़ें देखा, अभी बाबर आजम ये यंग लड़के हैं सारे, इनको रेस्ट क्या करना है, इनको तो रिकॉर्ड बनाने आ गए, खेलना है। चले बात समझ में आती है, कुछ छह लड़के अब रेस्ट कर, कप्तान को भी रेस्ट दे दिया, या तो कप्तान ना बनाते आप पहले तो कप्तान को भी रेस्ट दे दिया, तो अब जो नए लड़के वो नए लड़के कहाँ हैं, सिवा एक बॉलर है जो आपके पास हैदराबाद से है हसन, इसके अलावा तो सारे वो पिछले 7-8 साल से खेल रहे हैं, खेल रहे और परफॉर्म भी नहीं कर रहे हैं। 7-8 साल नहीं तो कम से कम 2 साल बिल्कुल। अब होता क्या है, T20 की परफॉर्मेंस से आप उनको कम बैक कर देते हो 50 ओवर्स में और टेस्ट मैच में, एक क्राइटेरिया बोर्ड के पास अभी कुछ है नहीं कि चलो T20 की टीम अलग होनी चाहिए। अब T20 से आप सिलेक्शन होती है आपकी वर्ल्ड कप के लिए, तो ये तो फेयर नहीं है ना। हाँ, आप 50 ओवर्स के मैचेस के सिलेक्शन कर सकते हो टेस्ट मैच के लिए। अब T20 की परफॉर्मेंस आप टेस्ट मैच की तो नहीं करोगे ना, ना वनडे की करोगे। अभी उमर अकपन लाया, जैसे अभी उसने रन्स किए T20 में किए ना, अब उसका देखें कि वो अभी जो आउट हुआ है जिस तरह, अगर यकीन करेगा अगर इमरान भाई के ज़माने में आउट हुआ होता ना, अगला मैच नहीं खेलता, वो बाहर हो जाता टीम से, पूछे इनको पता है। एक मैच एडिन मैं ऑस्ट्रेलिया में खेला था, 40 रन आउट हुआ, नहीं फिर भी नहीं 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 ऐसे नहीं थे, यानी बैटिज्म करता है, उसका मतलब है खेलते हुए आउट हो जाए, आउट होने के लिए बैट्समैन रह जाता है ना, इस तरह पागल के निकल के उठा के मारना, इस तरह का इमरान मेरे को वैसे पसंद नहीं था। एक दफ़ा मैं आउट हुआ, मैंने 40 किए थे, मैंने क्रॉस मार दिया ऑफ स्पिनर को, बोल्ड हो गया मैं, 39 या 40 किए थे, वो इस तरह आउट हो रहे, इमरान भाई मेरे सामने बैटिंग कर रहे थे। अब जैसे मैं आउट, उसके बाद मैंने खेला। अच्छा, मेरा मतलब ये कहते उमर अकमल का बहुत वाइटल नंबर है, इस नंबर पे मैच इनिंग प्लेयर है तो उसको खेलना चाहिए, अगर नहीं है तो उसको नहीं खेलना चाहिए। तो आपके ख्याल से है वो मैच इनिंग प्लेयर? नहीं है, नहीं। तो यू वॉन्ट हैव इन दैट टीम? नहीं। वही उमर अकमल पे जो मंसूर भाई का जो व्यूज़ है, काफ़ी सारे लोगों के ये व्यूज़ है कि उमर अकमल को वापस बुला तो लिया है, बट 1 is too close टू द वर्ल्ड कप ना, दूसरा क्या उमर अकमल उस चीज़ को कर पाएगा या नहीं कर पाएगा जो उससे उम्मीदें बांध के बैठे हुए हैं ये लोग कि हाँ उमर अकमल आएगा तो 5-6 की पोजीशन संभालेगा, आपको लगता है संभाल सकता? देखिए पोटेंशियल तो है बहुत, कर भी थोड़ा, ये पोटेंशियल को हमने क्या करना है, ऐसे ही वो सारे कौन से बैट्समैन हैं सारे जो जो रन ऐसे है कि जो जिनसे उमर अकमल से बहुत अच्छे, सबका पोटेंशियल इतना ही ऐसे ही है, कोई एक इनिंग में खेलता है, कोई दूसरे 2 इनिंग में आउट नहीं करता। शोएब मलिक को देख ले, मेरा मतलब ये कि वाई लेवल उमर अकमल, ठीक है वो गंदे शॉट मार के आउट होता है इसलिए बुरा लगता है, वो उसको कोशिश कर रहा है कि वो अपनी परफॉर्मेंस से उसको ठीक करे, और मेरा ख्याल है कोच का काम क्या है फिर, वो सिखाए ना वहाँ पर बैठ के, यानी ये बात आपका वैसे बिल्कुल
आपने मतलब कुछ बात तो आपकी ठीक लगी मुझे कि सारी एक जैसी है। हाँ, फर्क क्या इतना है? बहुत मेजर फर्क हो। हाँ, जहीर अब्बास में और उमर अकमल हो तो मैं कहूँ हाँ भाई तो फर्क है। पहले उमर अकमल हो तो पहले फर्क हुआ करता है, या मोहम्मद यूसुफ है और ये इनका फर्क हो तो मैं कहूँ मलिक है और इसका कहूँ तो फिर वर्ल्ड कप में क्या मतलब कुछ उम्मीद बांध के रखे हैं कि नहीं इन लड़कों फॉर्म पे इनकी डिपेंड करता है। ये किसी टीम को बड़ी से बड़ी टीम को ही हरा सकते हैं ऑन अ डे, ठीक है, और वैसे भी आउट भी हो सकते हैं। ये अच्छा आपने कहा, मतलब बड़ी सी मीटिंग को हरा सकते हैं जब इनका दिन हो तो ये तो आप यकीन करें बड़े से बड़ों को रुला दी। वैसे एक बात है, आप जो साबिक क्रिकेटर होते हैं ना, आप इतना अच्छा सेफ खेलते हैं, मतलब कोई तो जो उसकी वजह शायद ये कि आप लोग क्रिकेट खेले में आप लोग पता है ना भाई, मतलब प्रेडिक्शन करना प्रैक्टिकल है। यानी फाइनल मैं एक ब्रेक ले रहा हूँ, ब्रेक लेके वापस आ रहा हूँ तो एक बार भाई कह सकूँगा। जी स्पोर्ट्स में फिर से खुश आमदीद। हमारे साथ इकबाल कासिम और मंसूर अख्तर है, दोनों पाकिस्तान के साबिक टेस्ट प्लेयर्स, और इमरान खान की कप्तानी में भी इन्होंने खेला, मुश्ताक अहमद की कप्तानी में भी खेला इकबाल भाई ने। बात हो रही थी पाकिस्तान टीम की, इस पर जो करंट लॉट है कि क्या इशू आ रहा है। आज भी जो मैच हुआ एक मंसूर भाई हमने देखा, इकबाल भाई आपसे मेरा सवाल है, मुझे एक चीज़ बड़ी हैरत हुई कि यासिर शाह को ये ट्राई कर रहे हैं सीरीज़ में सिर्फ देखने के लिए कि भाई अगर वो अच्छी बॉलिंग करता है तो उसको शायद हम वर्ल्ड कप में भी ले जाएं, और दो दो लेग स्पिनर्स खिलाए इसको और शादाब को। लेकिन आज मैं देख रहा था इन ऑल दिस थ्री मैचेस यासिर हैज जस्ट नॉट लुक द पार्ट। मतलब क्या वजह, क्या यासिर की सक्सेसफुल ना होने की, क्योंकि एनी पिचेस पे वो टेस्ट में ले रहा होता है विकेट, मतलब थोड़ी बहुत चेंज होती है पिचेस में। टेस्ट मैच में और वनडे में फ़र्क है, ठीक है, क्योंकि यासिर को मैंने जितना देखा है वो टेस्ट मैच का बहुत आइडियल बॉलर, ठीक है, ज़्यादा वराइटीज। अभी आज ही मैच में देख रहा था 5-6 ओवर उसकी वो लेग ब्रेक और इसकी ज़्यादा वैरायटी उसने यूज़ नहीं की, और उसकी फिर ज़्यादा वैरायटी यूज़ करने का मतलब यह है कि आपके पास कंट्रोल होना चाहिए, वो कंट्रोल मुझे नज़र नहीं आया। और जैसे इस वक्त वर्ल्ड में फवाद एक लड़का है तो क्वेटा से जो खेला, जी जी, बहुत अच्छा बॉलर है, उसको काफ़ी लोग इसको पसंद करते हैं क्योंकि उसके पास वैरायटीज़ बहुत है, कंट्रोल है मेन चीज़ है, कंट्रोल हर चीज़ पर, चाहे गूगली हो, चाहे फ्लिपर हो, चाहे लेग ब्रेक हो। तो बॉलर के पास जब कंट्रोल नहीं होगा तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है वनडे क्रिकेट में उसको मतलब सक्सेसफुल। लेकिन ये भी देखें आप एक मतलब इकबाल भाई, इट इज़ अ रिफ्लेक्शन ऑन अ फर्स्ट क्लास डोमेस्टिक सेटअप कि इसमें दो बॉलर ऐसे हैं, दो लेग स्पिनर्स आप लें, चाहे वो इमरान ताहिर हो चाहे फवाद हो, ये दोनों दे मिस्ड आउट, वी मिस आर सिस्टम मिस देम आउट। आज ये दोनों जाके खेले, इमरान जाके साउथ अफ्रीका खेल गया, फवाद जाके ऑस्ट्रेलिया से खेल गया, लेकिन हमारे सिस्टम ने इनको मिस कर दिया, जबकि उस जमाने में हम लेग स्पिनर्स भी नहीं थे हमारे पास इतने, वो उस वक्त जो थे ना मुश्ताक, नहीं ये तो बात की बात है ना, कनेरिया था, आई वाज द सिलेक्टेड यार, ठीक है कनेरिया भी था, बट इफ दीस पीपल वर गुड इनफ टू प्ले फॉर अदर कंट्रीज तो कम से कम बैकअप में तो रखा जा सकता था इनको। अब ये जो लड़का साउथ अफ्रीका से खेला है, हाँ, इमरान ताहिर वो इंग्लैंड से, उसका मुझे फोन आया, उसने कहा इकबाल भाई मुझे गारंटी देंगे कि मेरा नाम आएगा टेस्ट में, तो हाउ कैन आई गिव हिम अ गारंटी कि भाई यार तुम टेस्ट मैच में खेलोगे। तो मैंने कहा बेटे देखिए बाबी कनेरिया तो अभी रेगुलर प्लेयर है और वो प्राइम में था, तो मैंने कहा आप आइए और आप कैंप पर रहिए, इंप्रेस कीजिए, इंशाल्लाह टीम के साथ रहने से आपको एडवांटेज है, आप कहीं ना कहीं आ जाइए। तो उसने कहा मेरा इतना कॉन्ट्रैक्ट है, मेरा इतना नुकसान हो जाएगा, मेरे साउथ अफ्रीका से बातचीत भी चल रही है। तो मैंने कहा ये आपका अपना फैसला है, तो ऐसा नहीं है कि हमें नज़र नहीं आया था ये तो वो लड़का जो है वो उसको मैंने देखा नहीं था, मेरे बात की बात है इसलिए। लेकिन मंसूर भाई आप जैसे जब 18 में जैसे आपने डेब्यू किया तो उस पर टीम में माजिद खान भी खेल रहे थे, जहीर अब्बास भी खेल रहे थे, मतलब टॉप प्लेयर्स थे हमारे पास, तो जब आप टीम में आए तो काफ़ी मुश्किल तो हुई होगी, बिकॉज इफ़ यू हैव सच प्लेयर्स लाइक जहीर अब्बास एंड माजिद खान इन टीम, तो इमरान को कैसे हैंडल करता था, मतलब एक अभी अभी कप्तान वो बना था तो कैसे उसने बाद में हैंडल किया प्लेयर्स लाइक जहीर अब्बास एंड माजिद खान, जितने बड़े बड़े नाम थे जिनके। देखिए इमरान भाई, अब जैसे उन्होंने मुझे पहली दफ़ा देखा खेलते हुए विश्व कप के फाइनल में, तो बड़ी तारीफ़ की उन्होंने मेरी, वो पहली ही दफ़ा देखा था तो उन्होंने कहा कि तुम बहुत अच्छे प्लेयर हो, शाबाश, इस तरह प्रैक्टिस करो। तो देखिए
जो जिसकी नीयत साफ होगी और फाइटर होगा ना, तो इमरान भाई ने ज़्यादातर क्रिकेट खेली इंग्लैंड में, ठीक है पाकिस्तान में भी खेली मगर कम खेली, लेकिन इमरान भाई का एक ही माइंड था कि भाई एफर्ट करो, ठीक है हार जीत तो एक गेम का हिस्सा है, एफर्ट करो। कुछ प्लेयर ऐसे थे जो हमारे नाम नहीं लूँगा कि वो एफर्ट नहीं करते थे, लेकिन वो इमरान चीज़ इमरान भाई को पसंद नहीं थी, और इमरान भाई सामने कह देते थे मीटिंग में, तो जैसे कोई जूनियर को कुछ नहीं कहते थे, ये बहुत बड़ी क्लास थी इमरान भाई में। ऐसा लीडर अब मेरे ख्याल आ ही नहीं सकता जो उसमें जो उस ज़माने में जो वो हमें बातें बताया करते थे, आज कोच 25-30 लाख रुपये लेके भी वो बातें नहीं बताते जो इमरान भाई हमें पहले बताते। उनका उन्होंने टीम ये की थी, कोच का काम है टीम को यूनिट करना, यानी कि जब आप एक टीम को यूं कर दोगे ना, आप बड़ी बड़ी टीमें आपसे हारेंगी, तो ये इमरान भाई की ये कि होता था एफर्ट करो, कैच पकड़ो एफर्ट करो, कैच तो छूटते ही हैं, इसी तरह सीनियर प्लेयर को कहते हैं एफर्ट करो, तुमने क्या डांटते थे उनको, उनको पता है क्या तुमने शॉट मारा है, ये जूनियर क्या सीखेंगे तुमसे, तो जाहिर बात है मैं तो वो देखा हुआ है, खैर मेरे से ज्यादा थे एक बार मेरे इमरान भाई अगर वहां से आते तो लोग अपना रास्ता बदल देते थे ऐसे भी। वैसे मैं आप लोग बता दूं कि पाकिस्तान तीसरा वनडे हार गया, लेकिन 80 रन से हारा है, और दैट मीन्स दे हैव लॉस्ट द सीरीज टू ऑस्ट्रेलिया, यानी 2002 के बाद अब तक हम ऑस्ट्रेलिया से कोई बायलैटरल सीरीज नहीं जीत पाए, वनडे सीरीज नहीं जीत पाए। अब बात हो रही थी रीजन्स की, मंसूर भाई आपने कहा कि रीजन्स में थोड़ा सा सिलेक्शन का इशू होता है, और एक बार आपने भी मतलब देखा ही होगा, लेकिन एक बड़ी अनोखी चीज़ सामने आई अभी रिसेंटली, आज ही बल्कि मुझे किसी ने बताया, उसने कहा कि जी अभी इसी महीने जो है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने एक लेटर लिखा सारे मतलब KCCA को, कराची सिटी कमीशन को, कि आप अंडर 19 के ट्रायल्स कराएं रीजन के फॉर वन डे एंड थ्री डे टूर्नामेंट, और उन्होंने मतलब जो कोच असिस्टेंट कोच और एक उनके सेलेक्टर वहाँ से भेजा था सन्नाउल्ला शायद नाम उनका, कि वो आके ट्रायल्स लेंगे। वो लेटर जो भेजा था क्रिकेट बोर्ड ने, ये आप स्क्रीन पर देख भी रहे हैं वो लेटर, ये लेटर सबको मिला कि जी आप लोग जो है अपने लड़के इसमें दें। अब सिलसिला ये होता है कि जब ये लेटर आता है तो दिस लेटर इज सपोज टू बी सर्कुलेटेड टू ऑल द जोन्स, सातों जोन्स को भेजा जाता है कि जी आप अपने लड़कों के नाम लिख के भेज दें तो ये लड़के अपियर होंगे ट्रायल्स में, वही जो मंसूर भाई बात कर रहे थे वही वाला सिलसिला। कमाल की बात ये इकबाल भाई कि ये लेटर सर्कुलेट ही नहीं किया गया जोन्स को, सिर्फ एक जलाल भाई को पता चला किसी तरह से, तो उन्होंने अपना लेटर भेजा जोन वन का टू PCB, जिसमें उन्होंने बताया कि जी मेरे ये 14 लड़के जो है ट्रायल्स में अपियर होंगे। जब ट्रायल्स हुए टू डे के, उसमें बाकी जो जोन्स थे 6, उनको पता ही नहीं था, उनको लेटर ही नहीं मिला कि जी ये मतलब ट्रायल्स होने वाले, तो ऑफिशियली वो कोई जवाब उन्होंने अपने नाम नहीं भेजे। जोन 6 के जो हेड थे वो खुद पहुँच गए ग्राउंड पर लड़ने के लिए कि भाई मेरे लड़के कहाँ हैं, तो लड़कों ने सिर्फ खबर पढ़ के या सुनकर वो पहुँच गए वहाँ ट्रायल देने के लिए। मेरा सवाल ये है कि जो PCB के सेलेक्टर थे वहाँ पर, उन्होंने ट्रायल्स कैसे कंडक्ट किए जब उनके पास लेटर ही नहीं थे जोन्स के, जिसमें जोन्स ने लड़कों के नाम दिए। मेरे ख्याल उनको इंस्ट्रक्शन नहीं होगी ना कि भाई आपने हर जोन से लेटर जो है लेना है, रिसीव करना है। अगर वो इंस्ट्रक्शन दे देते बोर्ड के भाई आपको जो जो लेटर है वो सब अपने लेटर उनसे उनको कहें प्रोड्यूस करें, हर जोन अपने लाइन बना के, ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए मतलब कम से कम पता चले ना कि जोन कौन से जोन कौन सा जोन किस लड़के को भेज रहा है, ये तो होना चाहिए, पता तो चलना चाहिए ना कि लड़कों का नुकसान हुआ, लड़कों का नुकसान हुआ ना। अब हमें नहीं पता कौन से लड़के ट्रायल्स में आए कौन से नहीं आए, कौन सी टीम सेलेक्ट हुई क्या हुई, और फिर आई एम सरप्राइज कि जिसको मतलब जिन्होंने जूनियर सेलेक्टर बनाया सनाउल्ला नाम है उनका, गालिबन बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक है, मुझे नहीं पता कितना उन्होंने क्रिकेट खेली है या क्या उनका मतलब बैकग्राउंड है कि उनको जूनियर सेलेक्टर आपने बना दिया, वो भी कराची का, अ बिट सरप्राइजिंग टू मी, लेकिन बहरहाल दिस इज द वे क्रिकेट रन्स इन पाकिस्तान। और जैसे मतलब इमरान खान पे भी आहिस्ता आहिस्ता उनको पता चलेगा कि पाकिस्तान क्रिकेट बड़ा एक यूनिक सेटअप है हमारा, और बड़ी यूनिक चीज़ें यहाँ पर होती है। आज का शो जो आज का टाइम हमारे शो का जो है वो ख़त्म हो गया अनफॉर्चुनेटली। इकबाल भाई थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे, मंसूर अख्तर साहब थैंक यू वेरी मच आप आए मंसूर भाई, और काफ़ी दिनों बाद लोगों ने आपको देखा, और अब आपको बड़ी दावत हो के मतलब वो आएंगे इन्विटेशन, आपने बताया नहीं कि आप अमेरिका से आए हैं,
आपके चुप पता चल गया ना, अब सबको पता चलेगा, आप दावत हो गए, दावत हो गए। क्या कह रहा है, हेयर कट आपने किया है? अच्छा, हेयर कट पसंद आया, ठीक है। हाँ, मैंने कहा गर्मी आ रही, हेयर कट कर ले। एनीवे, कल फिर आपसे 11 बजे मुलाकात करते हैं। कल हम कर रहे हैं फुटबॉल स्पेशल, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये शिकायत थी कि भाई आप क्रिकेट के अलावा जो आप कुछ करते ही नहीं हैं, तो कल हमने एक फुटबॉल का पूरा प्लान किया है। वी विल बी डूइंग फुटबॉल, और उसमें जो रेलिवेंट स्टेक होल्डर हैं वो सब आ रहे हैं, और उसमें पाकिस्तान के कप्तान है सद्दाम भी आएंगे, और भी लोग हैं वो आएंगे, और कल हमारा पूरा फोकस होगा कि फुटबॉल में जो मामला चल रहे हैं, जो प्रोटेसाइज हुआ है फुटबॉल, उसका क्या सोल्यूशन हो सकते हैं, और किस तरह फुटबॉल को लेके आगे लेके मतलब फुटबॉल को प्रमोट किया जा सकता है। तो कल हमें ज्वाइन कीजिएगा रात को 11 बजे। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।